गोमति भुवन ओम जय भैरव स्वामी गोमति लोक की कमरे में रखो। हाँ भाई वो इसे लेना लो टका भी इसे बना हुआ है बोल लो ओवर तो वो बाबू से जब शौक लगा ला वहाँ तो बिना रोटी तो लाऊं ना महाकाल नागेश्वर महादेव ना रोटी नहीं कपड़ा पहन के जाओ और वहाँ देखे वहाँ पे नहीं है त्र्यंबकेश्वर नहीं है त्र्यंबकेश्वर नहीं है अंदर ये बंद कर दिया था